हेलो फ्रेंड्स, इंडिया की फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप अल्कोफ कॉफजेल के रिजल्ट से वाकिफ नहीं है तो ये वीडियो अवश्य देखिए। दोस्तों, ये बहुत ही बढ़िया सा ये कॉफजेल है जिसमें है डेक्स्ट्रोमिथार्फन, क्लोरफेनेरामाइन मैलेट और फेनिलेफ्रिन। ये 10 कैप्सूल की जो स्ट्रिप है इसकी कॉस्ट होती है 49 रुपीज़। ये जेनरिक प्रोडक्ट है मगर रिजल्ट बहुत ही बढ़िया है। अल्कोफ में डेक्स्ट्रोमिथार्फन है जो कि एक कफ सप्रेसेंट है, यानी कि वो एक कफ को कम करने वाला है। कफ यानी कि ड्राई कफ को कम करने का ये बहुत ही बढ़िया सा कैप्सूल है। दोस्तों, इसका दूसरा कंटेंट है फेनिरामाइन मैलेट। तो ये फेनिरामाइन मैलेट जिसे हम सीपीएम कहते हैं, ये डिकंजेस्टेंट है, यानी कि कंजेशन के विरोध में काम करता है। अगर आप स्टफी नोज या साइनस कंजेशन से परेशान हैं या कॉमन कोल्ड के कारण स्टफी नोज होता है और साइनस कंजेशन होता है जिसके कारण आप सांस नहीं ले पाते, साथ में आपको हे फीवर है, तो इसका इस्तेमाल हो सकता है। बहुत बढ़िया सा ये फॉर्मूला है। अब तीसरा कंटेंट है क्लोरफेनेरामाइन। दोस्तों, ये एंटी हिस्टामाइन है जो एलर्जिक कंडीशन, एलर्जिक राइनाइटिस, हे फीवर ठीक करता है। बहुत बढ़िया सा ये फॉर्मूला है। अगर आप ये लेते हैं तो आपको स्लीपीनेस या रेस्टलेसनेस या वीकनेस आ सकता है। ये सामान्य साइड इफेक्ट है, हार्मफुल नहीं है। अगर इसका प्रमाण यानी कि स्लीपीनेस का प्रमाण ज़्यादा हो तो आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क कर लेना। बहुत ही बढ़िया सा ये अल्कोफ कॉफजेल है। चम्मच और कफ की बोतल अगर आप दूर करना चाहते हैं या कफ की बोतल और चम्मच से आप थोड़े परेशान हैं तो आप ये अल्कोफ कॉफजेल ज़रूर इस्तेमाल करना। बहुत ही बढ़िया सा फॉर्मूला है, ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका डोज है सुबह दोपहर शाम एक कॉफजेल। और दूसरी बात ये भी कहना चाहूँगा कि अगर आप इसके साथ कोई एंटी कोल्ड टैबलेट लेते हैं और सेम कंटेंट उसमें भी है या फिर थोड़ी सी स्ट्रेंथ में आगे पीछे है इसका कंटेंट, तो आप वो कैप्सूल या फिर यह कैप्सूल ना लें। कफ का यह बढ़िया सा तरीका है जिसे आप इको फ्रेंडली या हम ये कह सकते हैं कि विदाउट ट्रांसपोर्टेशन रिस्क आप लेके जा सकते हैं, क्योंकि कफ की बोतल है वो फूट भी सकती है, ये फूटेगी नहीं। बहुत ही बढ़िया सा ये रिजल्ट देता है, मुझे बहुत पसंद आता है। अगर आपको ये वीडियो और जानकारी पसंद है तो लाइक शेयर करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।